हेलो रोहन। देखिए यहाँ पर एक नई वैकेंसी आई हुई है कोंकण रेलवे कॉरपोरेशन लिमिटेड की तरफ से, KRCL कोंकण रेलवेज की तरफ से। असिस्टेंट मटेरियल्स मैनेजर का पोस्ट है, एक ही पोस्ट है। ठीक है। यहाँ पर डिटेल्स आपको दी हुई है। KRCL कोंकण रेलवे कॉरपोरेशन लिमिटेड। यहाँ पर इंटरव्यू के थ्रू आपका सिलेक्शन होना है। देखिए 8 मई को आपका इंटरव्यू होना है, वेन्यू दिया हुआ है। जो भी कैंडिडेट्स एप्लीकेबल है वो 8 मई को इंटरव्यू के लिए यहाँ वेन्यू पर पहुंच जाएंगे। ठीक है, वेन्यू को नोट कर लीजिएगा। कोंकण रेलवेज की तरफ से आई हुई है वैकेंसी। चलिए वीडियो को शेयर कर देंगे। मिलते हैं आपसे नए वीडियो में। थैंक यू।